हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि हमें हिचकी क्यों आती है? तो आइए सीखते हैं इस वीडियो में कि हमें हिचकी क्यों आती है। जब हम भोजन करते हैं तो ग्रास नली से होते हुए वह हमारी आमाशय में जाता है, और जब हम सांस लेते हैं तो ग्रास नली से होते हुए हमारे फेफड़े में जाता है। इन दोनों के बीच में एक एपिग्लोटिस रहती है। तो जब खाना खाते हैं तो यह फेफड़े साइड बंद हो जाती है, और जब हम सांस लेते हैं तो यह आमाशय साइड बंद हो जाती है। जब ये कंफ्यूज हो जाती है कि खाना खा रहे हैं या सांस ले रहे हैं, तब ये बीच में ही रह जाती है और भोजन हमारे फेफड़े साइड आ जाता है। तो इसलिए ये तेजी से ऊपर की ओर फेंकता है, तो हमें हिचकी आती है। यह ज्यादातर पानी पीते वक्त या लार गुटुकते वक्त या जब टेंशन में हम खाते हैं जल्दी जल्दी तब होता है। क्या आपको पहले से पता था? कमेंट में जरूर बताएं।